चंद्रकांत रस एक आयुर्वेदिक दवा है। ये मुख्य रूप से कफ और सांस की समस्याओं को ठीक करने में मदद करती है। फेफड़ों में बलगम को बाहर निकालती है। खांसी और जुकाम में फायदेमंद है। अस्थमा में फायदेमंद है। ब्रोंकाइटिस में बहुत फायदा करती है। बुखार में बहुत उपयोगी है। ये वात, कफ और सिर रोगों में बहुत ही लाभकारी है। डॉक्टर की सलाह से इसे लगातार लेते रहे, आपको निश्चित रूप से इसका फायदा मिलता है।